देख लो भाई, अफ्रीका के लोगों ने कैसा नदी नहीं पहाड़ भी, फिर भी कैसा एकदम पानी खोद के ज़मीन से निकाल रहे हैं, जो कि ये पानी यूज करेंगे पीने के लिए। क्या हालत है यार अफ्रीका के आदिवासियों का। कैसे पानी खोद रहे हैं ज़मीन से, हाथ से, वो भी यही पानी फिर पिएंगे इन लोग। अपना इंडिया में रहता तो कोई भी नहीं पीता इस तरह पानी। रुक कर कहीं तो गजब टैलेंट यार, मस्त लगा वीडियो देख के। रुक तो